अभी यहाँ पे जुगल प्लेट का वेल्डिंग ग्रीसिंग का काम चल रहा है। विंटर आने से पहले किया जाता है। ये हो गया ब्रिज नंबर 23C का अप्रोच वाला जुगल प्लेट। इसमें रेल वेल्डिंग में ब्रिज के अप्रोच में जितना रेल वेल्डिंग होता है वो 100 मीटर के अंदर, मैंने ब्रिज का अप्रोच का एक साइड 100 मीटर और दूसरा साइड भी 100 मीटर के अंदर जितना भी जुगल प्लेट रहता है वो बोल्ट अप किया जाता है। और वही बोल्ट अप किया जुगल प्लेट को भी वेल्डिंग ग्रीसिंग का दायरे में लेके जाता है और उसको वेल्डिंग ग्रीसिंग किया जाता है। और फिश प्लेट ऐसे जुगल प्लेट दो टाइप का होता है, एक होता है क्लैम वाला, एक होता है आपका बोल्ट अप वाला। ये हो गया बोल्ट अप वाला जुगल प्लेट। तो इसका वेल्डिंग ग्रीसिंग का काम हो गया, अभी इसको सेट किया जा रहा है बढ़िया से। आप लोग कर रहे हैं, फिर इसको सेट किया जाएगा।